नमस्कार दोस्तों, बिहार एसएससी टाइपिंग टेस्ट से जुड़ी अपडेट आ चुकी है। साथ ही बिहार एसएससी सीजीएल 3 भर्ती एवं बिहार एसएससी इंटर लेवल भर्ती, इन दोनों भर्ती से भी जुड़ी अपडेट आ चुकी है। तो चलिए जानते हैं बिहार एसएससी टाइपिंग टेस्ट कब तक होंगे। साथ ही आप लोगों को जानकारी देंगे कि बिहार एसएससी सीजीएल 3 एवं बिहार एसएससी इंटर लेवल भर्ती कितने पदों पर आएगी और इस भर्ती के लिए विज्ञापन कब तक जारी किया जाएगा। सारी बातें जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज से खुलेगा बीएसएससी टाइपिंग टेस्ट, जल्द लेने पर जोर। बुधवार से 25% कर्मियों के साथ बीएसएससी अपना कामकाज शुरू कर देगा। आयोग की पहली प्राथमिकता प्रथम इंटर स्तरीय परीक्षा का टाइपिंग टेस्ट जल्द लेना होगा। इस माह के अंत तक इसे ले लेने का प्रयास होगा, क्योंकि लगभग 13,000 पदों पर नियुक्ति के लिए ली गई इस परीक्षा के अधिकतर पदों के लिए टाइपिंग टेस्ट जरूरी है। मुख्य परीक्षा के अंकों के आधार पर चयनित 52,000 छात्रों में 45,000 को अंतिम चयन के लिए इसमें शामिल होना है। इसे पिछले माह ही लिए जाने का प्रयास हो रहा था, लेकिन लॉकडाउन के कारण ऐसा संभव नहीं हो पाया। तो बिहार एसएससी का टाइपिंग टेस्ट इसी माह यानी कि जून में ली जा सकती है और इसमें 45,000 कैंडिडेट को शामिल किया जाएगा। अब बात करते हैं बिहार एसएससी सीजीएल 3 एवं बिहार एसएससी इंटर लेवल नई भर्ती कब तक आएगी और कितने पदों पर आएगी। परीक्षाओं के विज्ञापन निकालने की प्रक्रिया भी होगी शुरू। थर्ड ग्रेजुएट और सेकेंड इंटर स्तरीय परीक्षा का विज्ञापन निकालने की प्रक्रिया भी जल्द ही शुरू होगी और इस माह के अंत तक इनका विज्ञापन निकाल दिया जाएगा। इन दोनों परीक्षाओं के लिए अभी 1,500-2 हज़ार के बीच वैकेंसी आई है, जिनके बढ़कर 2,500-3 हज़ार तक पहुंचने की संभावना है। तो सीजीएल 3 का विज्ञापन एवं इंटर स्तरीय नई भर्ती का विज्ञापन इसी महीने यानी कि जून में जारी किया जाएगा। सीजीएल 3 में कुल 3,000 पदों के होने की संभावना है एवं इंटर लेवल में कुल 2,500 पदों की होने की संभावना है। तो देखिए इस महीने भी सीजीएल 3 का विज्ञापन जारी किया जाता है या नहीं, इसके रिलेटेड जैसे ही कोई और अपडेट आएगी हम आपको वीडियो के माध्यम से सूचित कर देंगे। इसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।